अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूअर्स। ये होंडा सिटी है और इसका थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है कि ये इस टाइम इसका स्टीयरिंग भी लॉक नहीं है, ये भी ओपन है। और लेकिन जो मेन प्रॉब्लम आ रहा है वो ये आ रहा है कि जब चाबी को घुमाते हैं तो चाबी नहीं घूम रही है। तो अभी जो इसकी पोजीशन है लॉक की वो मतलब 1 और 0 के दरमियान में है। तो लगता है कि इसका जो मेन इशू है वो स्टीयरिंग लॉक वाला हुआ है, लेकिन स्टीयरिंग लॉक हुआ नहीं है। तो इसको ज़रा चेक करते हैं। हमारे साथ साजिद भाई मौजूद हैं, तो देखते हैं कैसे। हाँ, है तो ऐसे ही, ऑफ नहीं है स्विच। पहले भी रिपेयर थी। अब पहले भी रिपेयर है। ये देख अच्छा, सही सही तो है रे, इतना पुराना मॉडल है, सोच नहीं पुराना। सही सही सही। अभी ये आया 18 बन के जा रही थी मेरे पास, उसका भी अच्छा। इग्निशन अटक रहा था। ये सेम केस था, वो फंसने से पहले ले आया था। हम्म। छोड़ दे। चाबी नहीं बनेगी, अब बनवानी है या इसी पे जुगाड़ कर दूं? बना दें। क्योंकि सारे लॉक्स तो हैं, कोई नहीं। अच्छा 2 लॉक डले हैं, उसमें से भी एक फंस गया। अच्छा। मतलब वो चाबी नई नहीं बनवाई गई, रिपेयर करवा के लॉक्स कम करवाते गए हैं। अच्छा तो ठीक आखिर है। ये लॉक था, अब ये फंसा हुआ है। देख रहे हैं, ये बैठ गया, ये अच्छा। फंसा हुआ है, ये मूविंग नहीं करने दे रहा। और लॉक की हालत अच्छा, तो ये लॉक भी ये रिपेयर होगा अभी? ये चीज़ देख रहे हैं, डेड हो गई है इसकी। नए लॉक्स बनते हैं, मैं रिपेयर नहीं करता मैं। अच्छा। ये नए लॉक की हालत है और ये आपके लॉक की हालत है। हाँ ये जगह डेड हो गई है। बिल्कुल सही। ठीक है, पर ये डेड क्यों हुई है? हम्म, चाबी की वजह से ठीक है। ये रगड़ आ रही। क्या चार्जेस अब क्या? 1000 रुपये की चाबी।
लॉक को जरा देखना है नहीं पहले वाली चाबी तो उठा लग रही है ये लग में से बना के ना हुए क्या मैं ये सेटिंग खोल के लॉक को उठा दे कौन अच्छा अरे लग में नहीं चेक करो मेरा लग लगे लग जाएगी नहीं नहीं कर ले वो ठीक है और ये मेरे को एक साथ साथ किया कोई भी हम लोग आने वाले नहीं क्या करते हैं तब से कोई नहीं तो आगे वो मुझे काम करना है और आगे इधर आके तो आप कर लेकिन पता नहीं क्या करेंगे रात के बाद ये सब कुछ करेंगे तो देखो तो ये तो सोचो बोलना है तो ये बात करेंगे बहरहाल गड्डी माशाल्लाह ये साफ सुथरी हालत है कंडीशन वाइज
पास